बाबा ध्यान से जोर से पकड़ दो। हाँ नहीं छोड़ दिया। हाँ कोई कर तो कोई रख क्या बता। अरे हम बना दिया कितना उसको बनाओ। ये गेट खोल नहीं चाहिए। गेट गेट कम ज़्यादा कर दे। गेम का गेट है मतलब मजबूरी में खोलना पड़े। बाबा पिछले साल रात में खोलना पड़ेगा, दिक्कत होगी दुकान आएगी तो बना और अब तक दिन में ही खोल दिया ना, कल से पहले से खोल वाला गया कल से परसों को।